दियर स्टुरेंट्स और टुडेज़ वड़ीज प्रिडिक्ट जैनी स्पेलिंग छे P-R-E-D-I-C-T प्रिडिक्ट नो गुजरात्यर्त छे आगाही करवी आ शब्द एक वर्ब एटले के क्रिया छे आओ जो ये नीचेना द्रॉंट पोटोष मां कोने कोने प्रिडिक्ट एटले के आगाही करता बतावामां आव्यू छे इन फर्स्ट इमेज मेट्रोलोजिकल डिपार्ट्मेंट प्रिडिक्ट्स अबावट वेतो एटले के हवामान विभागवाड़ा हवामान विशे प्रिटिक्ट एटले के आगाही करता In second image, astrologers predict about future एटले के जोतिशो भविश्य माटेनू प्रिटिक्ट एटले के आगाही करता And in third image, sentience predict about results of their experiment based on research एटले के वेग्यानिको तेमरी research नाधारे पोताना प्रयोग नो परिणामनी आगाही करता आओ, link to remember मा आगाही करूँ ना English word predict ने आद राखवा बाहु बली picture अने तेना डारेक्ट नू धारन जोईए बाहु बली picture बनावती वकते एना डिरेक्ट ए आपनी आ picture अपना भारतनी नंबर वन पिक्चर बन से अने घणा अवार्ट चित से एवो प्रिटिक कर यू आओ, predict word नो English meaning चोईए तो से और एस्टिमेट दा आन इवेंट और एक्चन विल हैपन इन फूचर अस्पेशली अस रिजल्ट आपना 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 आजना वर्ड पाण छे इना पची छे predicted, prediction, predictable, predictably अने predictability आओ, predict word नासी न निमसेट लेगे समाना आर्थी शब्दों चोईए फर्स छे anticipate, पची call, conclude, envision, forecast, think, figure, foretell, guess, presume अने figure out अने ना विर्दार्थी शब्द येटल के antonyms छे ignore, calculate, disbelieve, measure, अने misunderstand आओ, video clip मां के वर्दे, predict word ना उप्योग थाय हो छे, ये आपना ही जोईए आओ, video clip मां कहे लो, English sentence हो ये they were sentenced to six years in jail, basically for falling to predict an earthquake चेन कुजराती भाषान तर थाय शे a meteorologist आनु साच्च मां से उतामने कालनी वीडियो मां आपेस अने आपना ये स्टेना वर्द रिलीप, ना क्योई जाँ से रतू a. when you get solution of your problem तो आपनो ओपन चैलेंज तो खबरा जासे फक्त वीडियो जोई ने मुखी देवानू ना थी you have to try to use today's word properly with five people in your speaking and as you know, we guarantee you that you will remember its meaning and its usage for lifetime thank you and have a nice day stay happy and keep speaking a little english every day see you tomorrow with a new word